अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की अमान में होंगे। आज हमारा मरी में दूसरा दिन था और आज हमारा प्लान अयूबिया जाने का था। ये मैंने कल के ब्लॉग के थोड़े बहुत फ्लैशबैक डाले हैं। हम लोग सुबह जल्दी उठ के थे और सुबह जल्दी तैयार होके हम लोग निकल पड़े अयूबिया के लिए। मैंने अपनी बालकनी से थोड़े बहुत बादल कैप्चर किए थे जो कि बहुत प्यारे लग रहे थे। फिर हम लोगों ने बस तैयारी की और ये हम लोग निकल पड़े, जा रहे थे। सफ़र बहुत हसीन था। अच्छा, मरी से जो अयूबिया का सफ़र था उसमें मैंने मौसम को बहुत फ्लक्चुएट होते देखा। कभी बादल आ जाते थे, कभी धूप आ जाती थी। ये हम लोग एक पॉइंट पे रुके जहाँ पे ये अंकल छलियाँ बना रहे थे और यहाँ पे हमने फिर पिक्चर्स वगैरह बनाई और पिक्चर्स वगैरह बना के वीडियोस बना के फिर हम लोग आगे की तरफ चल पड़े। फिर हम लोग यहाँ से भी चल पड़े और आगे अयूबिया की तरफ निकले। अयूबिया हम लोग पहुँचे तो हम लोग वो ट्रैक ढूंढ रहे थे, वॉकिंग ट्रैक हमें मिल नहीं रहा था। बहुत से लोगों से पूछने के बाद फिर हमें वो ट्रैक मिला और फिर हम लोग ये जा रहे थे और मेरे हस्बैंड मुझे पीछे से कैप्चर किए जा रहे हैं। हमारे आगे ना एक काफ़ी लोग थे और वो ना पूरा उनका वो ग्रुप सा था और वो इतनी गप्पे मार रहे थे, इतना शुगर लगा रहे थे। तो मैं अपने कज़न्स को मिस कर रही थी कि जब हम लोग भी इकट्ठे होते थे तो हम लोग भी ऐसे ही करते थे। ये हम लोग फिर थोड़ी देर ही हमें अयूबिया रुके थे, फिर हम लोग चल पड़े थे। हम लोग जा रहे थे अब वापस। तो ये ना यहाँ पे वो शॉल्स और वो सब कुछ मरी में लगा होता है, स्टॉल्स वगैरह, छोटे छोटे छतरियाँ इस तरह की, तो ये बड़े अच्छे लग रहे होते हैं। हम लोग जा रहे थे। फिर हमारा प्लान था नाश्ते का, तो हम लोग एक पॉइंट पे रुके। यहाँ पे हम लोग पॉइंट ढूंढ रहे थे नाश्ते के लिए। फिर हमें एक पॉइंट मिला, हम उधर रुके। हमने अचार और पराठा लिया और इधर से व्यू बड़े मज़े का लग रहा था। छोटा सा ढाबा था, बस हम लोग व्यू के लिए बैठ के उधर। फिर हम लोग दोबारा निकल पड़े घर के लिए। हम लोग अयूबिया रुके कम देर इसलिए थे क्योंकि हमने वापस घर भी जाना था। अच्छा, इधर अब जो हम लोग घर जा रहे थे इसमें तो हर दर्जे की ठंड थी, इतनी ठंड के बता नहीं सकती। हमने बहुत गर्म कपड़े भी नहीं पहने हुए थे, एक शॉल ही ली हुई थी बस। और ये बादल जो है इन्होंने बिल्कुल हमें घेरा हुआ था। बस लोग भी बड़े इधर इंजॉय कर रहे थे। ये देखे ना, लोग गाड़ियों से निकल के और वो इस तरह का बड़ा मज़ा आ रहा था। अच्छा, इधर तो सही हम लोग कांप रहे थे। बस फिर हम लोग ये सफ़र तय किया हमने अयूबिया से मरी का और फिर हम लोग आगे चले गए घर। डायरेक्ट हम लोग घर ही गए थे। फिर रास्ते में हमारा प्लान था कि हम लोग रुक के कहीं पे अच्छी जगह पे खाना खाएंगे, लेकिन फिर हम लोग नहीं रुके क्योंकि हमने घर भी जल्दी पहुंचना था। तो बस फिर हम लोग चले गए घर। उम्मीद है आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आया तो आप इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को, और अगर नहीं आया तो तब भी कर दें। वैसे मेरा शौक़ था व्लॉगिंग, तो बस मैंने स्टार्ट कर दी। ठीक है जी, अल्लाह।